Today, on the special occasion of Independence Day, we the students of Greenpoint Academy are going to present a play before you. The name of the play is Hamara Desh. The characters are Jay Sharma as Dinanath, Aftab Parvez as Hira, Aisha Ali as Indu, Kunal Koiri as Rohan, Pushmita Kumari as Radha, Raj Tibrawal as Mohan, Vedika Bansal as Sharda, Shubharaj Majhi as Havaldar, Isha Karnokar as Achal, Anjali Jha as Kajal, and Sumesh Ranjan as Ramesh. Written and directed by Lokesh Chandra Lal. बोलने की जरूरत नहीं है, वैसे भी आपका वोट बहुत बढ़िया है। सर आपने हम लोग हमसे वोट मांगे हैं, ऐसा नहीं चलेगा। पर बेटा, तो मैंने तुम्हें पढ़ाने के लिए था, अपना पेट काट कर तुम्हें पढ़ाया, लिखाया, एक अच्छा वकील बनाया, ताकि तुम सारा कर्ज उतार दो। सारा खर्च तो यही चुकाएंगे ना? आपने बच्चे सारे ये वो किसने पता? चुपचाप निकल गए यहाँ से, मैं कहती हूँ। पर बेटा, कौन बेटा बोले? आज बताओ, जाइए यहाँ से। अरे बहन, वो तुम्हें तुम्हारे यहाँ से क्यों निकाल रहे हैं? क्या बताऊं भैया, तुमने हमसे ऐसे किराया देने का वादा कर दिया है। मकान वाले किसी उन्हें रखना चाहते, हमें नहीं। ये तो सबसे नाइंसाफी है। तुम्हें तो कानून का दरवाजा खतराना चाहिए। ये लो, हवलदार साहब तो यही है। चलो चलो, उन्हीं से पूछते हैं। हमसे क्या बोलना पूछना? घर के मालिक वही लोग हैं, उन लोगों की मर्जी तुम्हें ऐसे यहाँ निकाले। हवलदार साहब, ऐसा मत कहिए, ये बेचारे कहाँ गए? ठीक है, अगर तुम कुछ करना चाहते हो तो मैं पॉकेट में रखा रखो। मैं गरीब हूँ यार, कहाँ से पैसे लाऊंगी? कुछ सहारा करो। क्या? पैसे नहीं है, सब तुम्हें गूंगा बैठो। और सुनो, अंधा भी, क्योंकि कानून अंधा भी होता है। कोई तो मेरी मदद करो। एक छोटा सा था मेरा आशिया, एक छोटा सा था मेरा आशिया, आज तिनके से अलग तिनका हुआ, कल चमन था आज एक सहरा हुआ, देखते ही देखते ये क्या हुआ, कल चमन था। अरे वही किसी का
ये निर्धनों का मतलब मीठे पानी में ये जहर का तुम घोलो, जब भी कुछ बोलो ये सोच के तुम बोलो। हर जाता है गहरा गाँव जो बनता है गोली से, पर वो गाँव नहीं भरता जो बना हो कड़वी गोली से। तो मीठे बोल कहो मेरे देश प्रेमियों, आपस में प्रेम करो देश प्रेमियों, मेरे देश प्रेमियों, आपस में प्रेम करो देश प्रेमियों। अरे दीना चाचा, बड़े परेशान लग रहे हो, कहाँ जा रहे हो? कहीं नहीं बेटा, बस ऐसे ही। क्यों छुपा रहे हो चाचा? आगे हीरा ने निकाल ही दिया ना आप ही के घर से। हाँ बेटा, अब मैं क्या करूँ? चाचा, बुराई कितनी भी अधिक क्यों ना हो और अच्छाई के सामने हमेशा छोटी ही रहेगी। बुराई तो उस अंधेरे की तरह है और अच्छाई उस चिंगारी की तरह है चाचा, जो 100 साल के अंधेरे को भी एक पल में दूर कर देती है। पर बेटा, ये अच्छाई रूपी चिंगारी अब हमारे देश में कहाँ नसीब है? चाचा, आप तो जानते ही हैं कि मैंने अपने पिता को नहीं देखा, अब से आप ही मेरे पिता हैं। चाचा, पिता तो घर के छत के समान होता है, जो घर में रहने वालों की रक्षा करता है। पिता का दर्जा तो भगवान समान है चाचा। ये तो सच है भगवान है मगर फिर भी अनजान है। ये तो सच है कि भगवान है मगर फिर भी अनजान है। धरती पे रूप माँ बाप था, उस विधाता की पहचान है। बेटा, आज मैंने एक औरत को अपने घर से बेघर होते देखा, किसी को पानी के लिए भटकते देखा। अब हमारे देश का क्या होगा बेटा? चाचा, इन मनमुटावों का कारण अपर्याप्त संसाधन और हद से ज्यादा जरूरतों का होना है। पर हमारे दिल में अभी भी उम्मीद है कि एक न एक दिन चारों तरफ शांति ही शांति, प्यार ही प्यार होगा।